अस्सलामुअलैकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम बेटा। बाबा हमजा कह रहा है इस साल मैं सारे रोजे रखूंगा, अभी ये बहुत छोटा नहीं है। बाबा मैंने सारा साल रमजान का इंतजार किया है, इस साल तो मैं सारे रोजे रखूंगा। हंजला, हमजा छोटा जरूर है पर रोजे रखने का शौक तो बहुत अच्छी बात है। माशाल्लाह आप तो सारे रोजे रखते हैं, इस साल हमजा भी सारे रोजे रखेगा, है ना हमजा?